आज ना मोटो ब्लॉगिंग के से रिलेटेड कुछ काम की जानकारी। गाड़ी दम तोड़ रही है, देखो सबसे सस्ता वाला। तो हेलो यूट्यूब हम लोग कैसे हो, वेलकम बैक टू अंतम ब्लॉग है। तो फिर से एक नए दिन की शुरुआत एक नए मजेदार ब्लॉग के साथ। और अभी हो रही है धूप, कितनी तगड़ी देखो यार, कितनी तगड़ी धूप हो रही है। अभी सुबह सुबह का समय है, आपको दिखाते हैं कितना टाइम बजा है। ये पहले चेक कर लो, पहले 8:20 हुआ है और धूप चेक करो यार। ऐसा लगता है सूर्य देवता जब तक जला के राख नहीं कर दे तक तब मानेंगे नहीं। और आज का क्या सीन है आपको बताते हैं। आज है विश्वकर्मा पूजा। विश्वकर्मा पूजा आपको भली भांति पता ही होगी विश्वकर्मा पूजा में क्या होता है। डेली लाइफ के जो सामान होते हैं जो हमारे जीवन में और ज़्यादा सरल बनाते हैं, जो हमारे डे टू डे लाइफ में और ज़्यादा सरल बनाते हैं, उसकी होती है आज पूजा। जैसे मोटरसाइकिल, गाड़ी, कार वगैरह जो भी चीज़ होती है उस सब का पूजा होता है। फाइनली आज जो हमारी विलो रानी है उसकी भी पूजा करने का समय आ गया। तो मैंने बस अभी तो क्या कहते हैं फ्रेश ही हुए हैं हम, तो फाइनली निकलते हैं यहाँ से और जाना होगा चौक पे। वहाँ से कुछ प्रसादी वगैरह, चुनरी वगैरह लेना होगा, जो बाइक वगैरह को सजावट का सामान होता है ना वही सब लेना होगा। और आपको बताते कि आज ना मोटो ब्लॉगिंग के से रिलेटेड कुछ काम की जानकारी आपको देने वाले हैं, उसके बारे में भी आपको बात करेंगे। काफ़ी टाइम के बाद अपने मोटो ब्लॉगिंग सेटअप को निकाल रहे हैं इसमें से, और आज आपको बताते हैं। यहाँ पे निकालने दीजिए पहले 1 सेकेंड। तो फाइनली देखिए कितनी धूल मिट्टी पड़ी हुई है, कितनी ज़्यादा। होता क्या है कि मैं डेली बाय डेली मोटो ब्लॉगिंग करता नहीं हूँ, जिसके कारण से ये हो जाता है, मुझे रखना पड़ता है। नहीं तो भाई इतनी ज़्यादा गंदगी पड़ती है ना, क्या ही बताएं आपको। ये रही हमारी हेलमेट मोटो ब्लॉगिंग सेटअप की। और ये जो सेटअप आज देख रहे हैं, ये इस सेटअप का आज आखिरी दिन है, क्योंकि मैं पूरी तरह से सेटअप अपने चेंज करने वाला हूँ, पूरी तरह से सेटअप चेंज करने वाला हूँ। तो फाइनली वो भी आपको दिखाएंगे, क्या सब चीज़ हम नया नया अपडेट करे हैं, क्या चीज़ नया लाए हुए हैं, वो चीज़ आपको बताएंगे। तो फाइनली मोटो ब्लॉगिंग सेटअप रेडी करते हैं और निकलते हैं यहाँ से। तो फाइनली गाड़ी मोटो ब्लॉगिंग सेटअप हो गई रेडी हमारी। और काफ़ी टाइम के बाद जो हेलमेट हम निकालते हैं तो उसमें क्या होता है कि अंदर में फुफंदी टाइप का लग गया रहता है पूरा। क्या हो रहा है पता नहीं, बारिश के कारण से हो रहा है या कुछ और प्रॉब्लम है न जाने। और ये यदि आपके साथ भी हो रही है तो बताना कि ऐसा ही सेम इस सिचुएशन में ऐसा हो रहा है क्या आपके हेलमेट के अंदर। तो यहाँ से निकलते हैं जोगिया के लिए, और काफ़ी ज़्यादा धूप तेज़ है, बहुत ज़्यादा। और मैं जोगिया जाने के लिए आज तक शायद ही हेलमेट लगाया होगा, पर ये क्या बताऊँ आपको, इस मोटो ब्लॉगिंग सेटअप के चक्कर में हेलमेट लेके ही चलना पड़ता है। बहुत लोग तो आज जिसके पास ज़्यादा गाड़ी घोड़ा होंगे उसको तो मूर्ति के साथ ही पूजा करते होंगे, लेकिन मेरे पास तो एक ही बाइक है। और दूसरी बात कि ये बाइक एकदम कंफर्टेबल है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या कहूँ, मोटो ब्लॉगिंग करने में इससे मुझे मज़ा ही नहीं आ रहा है, वो बात है। इसलिए मैं इससे मोटो ब्लॉगिंग ज़्यादातर नहीं करना चाहता हूँ। फिर भी कभी कभी बीच में आपको मोटो ब्लॉगिंग का वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जब डेली लाइफ में कोई ऐसा वीडियो वगैरह बनाना पड़ जाता है या कहीं ट्रिप में निकलना पड़ जाता है तो फिर प्रॉब्लम होने लगती है। इसलिए मोटो ब्लॉगिंग का वीडियो भी होना ज़रूरी होता है, क्योंकि आगे चल के मोटो ब्लॉगिंग पर सेटअप होगी तो फिर प्रॉब्लम होने लगेगी। तो अभी से आप लोगों को थोड़ा मोटो ब्लॉगिंग का वीडियो डालते रहेंगे तो आपको मज़ा भी आता होगा। थोड़ा डिफरेंट वीडियो डालते हैं तो फिर और ज़्यादा मज़ा आता है, इसलिए। और देख रहे हैं अभी का, देखिए क्या कंडीशन हो रखा है, क्योंकि ये जो देख रहे हैं गाड़ी का जो तेल का पॉल है वो बुक बाक कर रहा है अभी से ही। लो भाई, अपन आ चुके हैं योगिया चौक पे अभी, और यहाँ मुझे लेनी है प्रसादी। पहले प्रसादी का ही ले लेते हैं, प्रसादी वगैरह ही, और देख लेते हैं प्रसादी वगैरह में क्या मिल जाता है हमको। उसके पास तो प्रसादी मिला ही नहीं, तो चलिए पहले चुनरी वगैरह माला वगैरह लेते चचा के दुकान पर से। चचा के दुकान किधर है? ओरे भैया आगे निकल गए हो, तेरी का छोटू बाबू यहीं पे होगा। ये बालक क्या कर रहा है दुकान पर? है दुकानदार न्यू दुकानदार है भाई कॉल आ रहा है, किसका? पार्टनर का कॉल आ रहा है। इतना महंगा नहीं लगाना, देखना देख लो गाइस कितना का है। 135। ये कितना है? 110 100। सस्ता से सस्ता वाला दे दो, सबसे सस्ता वाला। ये सबसे सस्ता वाला है, ये वाला 5 रुपये ये ठीक रहेगा गाड़ी के लिए। येलो कलर ठीक रहेगा मेरे हिसाब से, जैसे लगाए थे पहले वाला इस टाइप का लगाए थे, इस टाइप का। देखिए अभी भी लगा हुआ है मेरे पास। प्रसादी दे दीजिए भैया। लेकिन एक नारियल भी लिए हैं। नारियल किसके लिए लिए हैं ये आपको बताते हैं आगे चल के, रुकिए पहले इसको रखने दीजिए। अरे भैया खुल भी नहीं रहा है, ये रहा। बंद हो जा, खुल जा सिमसिम, बंद हो जा सिमसिम। निकल तो पहले।
तो भैया अभी का कंडीशन ये है कि देखो गाड़ी का क्या कहते हैं, तेल का पोल देखो पहले, ये भुक भाग अभी से कर रहा है, कह रहा है भैया मुझे खुराक चाहिए, नहीं तो मैं कभी भी दम तोड़ सकता हूँ। तो चलिए यहाँ से इसको गाड़ी में थोड़ा बहुत पेट्रोल डलवाते हैं, इसके बाद निकलेंगे। जितना भी पूजा का सामान था, प्रसादी वगैरह, चुनरी वगैरह, और दूसरी बात की कल क्या है कि हम लोगों के यहाँ वो पवनी भी है, पवनी मतलब पर्व है, और वो पर्व के लिए थोड़ा सेब लिए हैं, और वो जो क्या कहते हैं नारियल जो था, नारियल है एक बगल वाली आंटी की। गाड़ी दम तोड़ रही है, देखो गाड़ी में हो गई है रिजर्व, लग गई है भैया रिजर्व। चल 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 पेट्रोल पंप तक चल जाएगी, रिजर्व नहीं लगाएंगे फिर भी पेट्रोल पंप तक चल जाएगी। देखो गाड़ी दम तो अरे लगा देते हैं, क्या पता है इसको बंद ही हो जाए तो और थोड़ा पोपट हो जाएगा मेरे साथ। ओरी मेरी मैया, लग गई रिजर्व, लग गई। 1 सेकेंड रिजर्व लग गई है भैया। कि पेट्रोल डलाने का जो डिसीजन है हमने ले लिया, नहीं तो रिजर्व में रहते तो एकदम दिल में दुगदुगी सा रहता है यार, कब बंद हो जाए नहीं हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। की बोले नवीन भैया, एकदम साफ सफाई में लगा है, डालो ना पेट्रोल। ओ तेरी के देखो, ये भी विश्वकर्मा पूजा का हो रहा है, एकदम से चमचमाने पे लगे हुए हैं। देखो तो कितनी क्राउड है, एकदम सभी आदमी लगे हैं एकदम पेट्रोल डलवाने पे। सामने वाले अंकल को देखो, अभी हेलमेट में इसका पट्टी टूट गया है, और पट्टी का क्या जुगाड़ लगाया है, मस्त जुगाड़ लगाया है। वो जो होता है ना किसी कपड़ा वगैरह से मस्त बांधे के काम चला रहा है। अरे भैया जब एक्सीडेंट होगी तो ये कपड़ा काम नहीं करेगा आपका, सीधा यमराज जी सामने में ही बुला लेंगे आपको। देखो सामने से जो आ रहा है, ऐसे मोटरसाइकिल पर चढ़ते हैं व्यापारी है, लेकिन हेलमेट वो 400-500 को नहीं खरीद सकते। क्या लोचा है भाई। गाड़ी में पेट्रोल हो गई टनाटन। अब चल पहले रिजर्व हटाते हैं गाड़ी का। भैया रिजर्व तू हट जा यार, काहे बेइज्जती करवाएगा, मस्त। और निकल यहाँ से। सभी आदमी देखो मस्त धुलवा रहे हैं गाड़ी, टेम्पू बस ट्रक जिसका जो है साधन, सभी आदमी मस्त चमका रहे हैं। हम निकल रहे हैं अब अपने घर के लिए। फीकी फीकी जिंदगानी भर दे तू फागुन के रंग सारे प्राण मेरे, अंधियारी कारी रातें कर दे तू। भाई साहब एक प्रॉब्लम आ गई है, मैंने सोचा था कि वहाँ से आएंगे बाइक और धोंगे, पूजा पाठ करेंगे, इसके बाद मस्त खाना और खाएंगे। यहाँ आने के बाद पता चलता है कि आज जो पूजा है विश्वकर्मा पूजा, वो 3 बजे के बाद है। अब सोचो यार इतने देर भूखे रहेंगे, मैं खुद सूख के 4 बज जाऊँगा। तो फाइनली जाते हैं, खाना वगैरह खाते हैं, इसके बाद ही दिखाएंगे जो मोटो ब्लॉगिंग का वो सेटअप वगैरह के बारे में बात की, तो उसके बारे में भी बात करेंगे, इसके बाद ही बात करेंगे हम। तो फाइनली पहले चलते हैं, भूखे भजन होने गोपाला, ले लो अपनी कंठी माला। पहले तो पेट पूजा होना चाहिए, इसके बाद ही कुछ देखा जाए। अभी टाइम हो रहा है करीब 3:25 और चलते हैं बैग धोने के लिए। बैग धोएंगे और पूजा वगैरह भी करनी है हमें, तो चलते हैं फटाफट बैग धोने के लिए। धूप तो अभी भी तेज़ है, अभी भी धूप देखिए कितनी ज़्यादा धूप आपको देखने को मिल जाती है। तो फाइनली बाइक को तो लेके चले गए हैं हम, मोटर से मस्त थोड़ा बहुत पानी मारना है, क्योंकि इससे पहले ही बाइक धुली हुई थी 2 दिन पहले ही, तो थोड़ा बहुत पानी मारेंगे। ये रही हमारी बिल्लो रानी, मस्त थोड़ा बहुत पानी मारते हैं इसको और चमकने लगेगी। आए पाइप नहीं लगेला, कहाँ लगा ना। हो गया खत्म, ये बाइक चमचमाचम कर रही है अभी। तो फाइनली गाइस अब बात करते हैं मोटो ब्लॉगिंग से रिलेटेड कुछ काम के बारे में। तो मैंने ऑनलाइन से कुछ प्रोडक्ट मंगा कर रखा है, उसको पहले दिखाते हैं आपको। ये है मोनो का माइक, देख लीजिए ये मोनो का माइक है, AU 400 है, इसका कुछ मॉडल नंबर होता है AU 400 करके। ये मोनो का माइक मैंने मंगाया है। और दूसरी चीज़ मैंने मंगाया है ये, इसको आपको देख के ही समझ में आ गया होगा ये किस काम के लिए रहता है। ये जो कैमरा आप देख रहे हैं, ये कैमरा से बीच का जो दूरी होता है, डिस्टेंस जो होता है, उसको थोड़ा सा बढ़ाना है हमको, ताकि कैमरा एंगल फिट करने में हमको आसानी हो। और ये मैंने पहले से ही एक माइक
है मेरे पास। जो इसके अंदर जो माइक लगाया हुआ है वो है बोया M1, जो माइक कहते हैं बोया M1 लगाया रखा है। और इसको क्यों मंगाया है मैंने, ये भी आपको बताएंगे। इसका और इसका क्या बेनिफिट आपको लगता है, क्या अंतर आपको देखने को मिलेगा, ये चीज़ आपको बताने के लिए मैंने इसको मंगाया है। मैं काफ़ी टाइम से ना वीडियो के अंदर नॉइस देख रहा हूँ, नॉइस ख़त्म ही नहीं हो रहा है। और एक चीज़ और आपको दिखाते हैं, एक जुगाड़ है जो मैंने खुद से बनाया है। ये जो दिख रहा है जाल की तरह इतना बड़ा, तो बहुत लोग क्या करते हैं, ये जो पट्टी है ये इसको ऊपर से डाल देते हैं, ऐसे करके ऊपर से डालते हैं। ऐसा मत कीजिएगा। आपको ऐसे करने से क्या होता है कि नॉइस काफ़ी ज़्यादा ही आपके हेलमेट के अंदर आने लगता है। इसको मैं भी पहले ऐसे ही किया था। और मैं तो क्या किया कि इस जाल को बदला हुआ, ये दूसरा जाल लगाया। पहले क्या था, मेरे अंदर इतना ही बड़ा छोटा सा जाल दिया हुआ था, इसको मैंने बड़ा सा जाल लगवाया है। इसके यदि आपके अंदर भी नॉइस आ रही है, आपके वीडियो के अंदर नॉइस आ रही है, यदि तेज़ आप बाइक चलाते हैं तो नॉइस काफ़ी ज़्यादा ही आने लगती है, तो ये नॉइस आ रही है तो फिर आप ये जुगाड़ कर सकते हैं, खुद से बना कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 2 कट मारा है और इसके अंदर यहाँ पे डाल दिया है। तो फाइनली माइक को सेटअप करते हैं, एक राउंड अप लेके देखते हैं कि कैसी क्या वॉइस वगैरह आ रही है, पहले से इंप्रूव हुई कि नहीं हुई। अरे यार देखो ये बिल्ला को देखो देखो देखो, मुझे भी डर हो गया ऐसे वीडियो। साथ में इसे भी अटैच करने वाले हैं हम, ये जो दिख रहे हैं आपको, ये जो प्रोडक्ट लिए हैं नया वाला, तो इसको भी अटैच करेंगे ताकि वीडियो को एंगल सही से आ जाए हमको। और मैं देख रहा हूँ वीडियो में कि मेरा जो कैमरा का एंगल है वो थोड़ा सा साइड रहता है, लेफ्ट साइड की तरफ रहता है कैमरा का एंगल, तो वो भी थोड़ा सा इंप्रूव करने वाले हैं, क्योंकि एक बीच में जो एंगल रहेगा ना वो सही लगेगा। तो सेटअप वगैरह पूरा फिनिश करते हैं, क्योंकि सेटअप का वीडियो तो आपको बहुत सारे यूट्यूब पर मिल ही जाएगा, तो उससे आप देख लेना। तो फाइनली गाइस मोटो ब्लॉग में सेटअप हो गई कंप्लीट। एक छोटी सी राइड लेके दिखाते हैं आपको कैसी क्या वॉइस वगैरह आ रही है। तो चलिए यहाँ से निकलते हैं अपने गांव से थोड़ा सा हट के और दिखाते हैं आपको कि वॉइस वगैरह कैसी आ रही है। तो गाइस अभी आप चेक कर सकते हैं कि वॉइस वगैरह कैसी आ रही है। अभी मेरी गाड़ी चल रही है 40+ के आसपास, तो अभी का क्या वॉइस वगैरह सुनाई दे रही है, कितना ज़्यादा नॉइस आ रही है, वो सब भी आप चेक कर लेना। पहले से ज़्यादा यदि इम्प्रूव दिख रहा है आपको वॉइस के अंदर, तो वो थोड़ा हमको भी बता देना कमेंट करके कि कैसे क्या वॉइस आ रही है, पहले की अपेक्षा अच्छी हुई कि नहीं वॉइस अच्छी हुई। वैसे समय के साथ साथ हर किसी का वो इम्प्रूव हो ही जाता है। जैसे जैसे हम मोटो ब्लॉगिंग में काम वगैरह करेंगे वैसे वैसे हमको इम्प्रूव होता चलेगा, आइडिया लगता चलेगा कि ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, वो हर किसी के साथ होता है। तो अभी आप चेक कर सकते हैं कैसे क्या वॉइस आ रही है। यदि कैमरा का एंगल थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो वो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। बाकी हम भी कोशिश करेंगे कि आपको कहीं रुक के कैमरा एंगल ठीक करने का। बाकी देख सकते हैं अभी गाँव वाले रोड पर है तो ज़्यादा गाड़ी को हम खींच नहीं सकते, स्पीड नहीं कर सकते। बाकी 60 पे तो चला ही सकते हैं, 60 पे लगा के दिखाते हैं तो कैसे क्या वॉइस ओवर आ रही है। अभी गाड़ी जो आप चल रही है वो 60+ चल रही है, तो अभी आप चेक कर सकते हो लुक एट दिस गाइस कि कैसे क्या वॉइस ओवर आ रही है। आप चेक कर लेना कि कैसे क्या वॉइस ओवर आ रही है। देखो 60+ गाड़ी मेरी अभी जा रही है, तो वॉइस ओवर चेक कर सकते हो थोड़ा बहुत। और हवा भी बहुत तगड़ी तेज चल रही है, तो चेक कर सकते हो अभी कितनी क्या वॉइस ओवर आ रही है। बाकी छोटी सी राइड रहेगी मेरी, ज़्यादा लंबी मैं वीडियो नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए यहीं से मैं मूव कर लेता हूँ अपने बाइक को। तो चले यहीं से गो टू बाइक घर। तो फाइनली आपको आइडिया लग गया होगा कि हमारी वॉइस आपको कैसे सुनाई दे रही है। और जितने भी प्रोडक्ट हमने मंगाए हैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लेना चाहते हैं तो वहाँ से ले सकते हैं। बाकी ये ब्लॉग वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो भी आपको छोटी मोटी कसर रह गई होगी हमारी वॉइस के अंदर, हमारी ब्लॉग के अंदर, वो भी समय के साथ साथ खत्म हो जाएगी। फिर से मिलते हैं एक नए मजेदार ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।